Xiaomi ने लॉन्च किया था Redmi Note 7 और Note 7 Pro 6 मार्च को, और ये फ़ोन दोनों ही काफ़ी ज़बरदस्त हैं और लास्ट फ्लैश सेल्स में बहुत ही जल्दी ख़त्म हो गए। और हमने उसका ट्विटर पे भी काफ़ी विरोध किया कि Xiaomi को कुछ ज़्यादा यूनिट्स लाने चाहिए थे या फिर कुछ ना कुछ इसका इंतज़ाम करना चाहिए था ताकि लोगों को लेने में दिक्कत ना हो। पर अगर हम बात करें कंपटीशन की, सैमसंग जिसने अभी M सीरीज़ लॉन्च की थी तो वो काफ़ी परेशान होंगे इन फ़ोन्स के लॉन्च हो जाने से। और साथ में Realme के लिए भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपटीशन आ गया है यहाँ पे। Realme 2 Pro और Realme 3 जो उन्होंने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है, उन दोनों फ़ोन्स के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपटीशन है Redmi Note 7 और Note 7 Pro से। और इनफैक्ट Asus ने भी अपने प्राइसेस कम कर दिए जैसे ही Redmi Note 7 और Note 7 Pro लॉन्च हुआ। Redmi Note 7 की कुछ बहुत ही खास खूबियां हैं, जैसे कि इसका पावरफुल Snapdragon 660 प्रोसेसर, Adreno 512 GPU, फुल HD प्लस 6.3 इंच का डिस्प्ले विद वाटर ड्रॉप नॉच, 3GB या 4GB रैम, Android Pie और MIUI 10 OS। बैक साइड में हमें मिल जाते हैं डुअल रियर कैमरास 12 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल, और फ्रंट साइड में हमें मिल जाता है 13 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा। ये सब तो होगी इसकी खूबियाँ, और इसमें क्या कुछ कमियाँ हैं, क्या आपको ये फ़ोन लेना चाहिए, तो आप ये वीडियो देखते रहिए ताकि हम आपको ये सब बता पाएँ। हाय गाइस, कनुज हियर फ्रॉम कैनीटेक। और आज मेरे पास है Xiaomi का Redmi Note 7। ये हमने ख़रीदा है फ्लिपकार्ट से 10,000 रुपये में। ये है 3GB रैम और 32GB वेरिएंट, और इसके अलावा एक और वेरिएंट आता है इसका जो कि 4GB रैम और 64GB स्टोरेज के साथ आता है, जो कि आपको 12,000 रुपये का मिलेगा। पर इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग की, और इस फ़ोन के यूज़र एक्सपीरियंस की, फिंगरप्रिंट स्कैनर की, फेस अनलॉक की, कैमरा टू API सपोर्ट की, कुछ विल ट्राई टू शो यू सम फोटोज़ फ्रॉम गूगल कैमरा ऑल्सो। और उसके अलावा कुछ बेंचमार्क टेस्ट हमने रन किए हैं जैसे कि गीक बेंचमार्क या AnTuTu बेंचमार्क। तो वो सारी चीज़ें हम टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे एक क्विक अनबायस्ड फर्स्ट इम्प्रेशन। तो शुरू करते हैं हम सबसे पहले अनबॉक्सिंग से। तो चलिए खोलते हैं हम इसके बॉक्स को और करते हैं इसकी एक फटाफट क्विक अनबॉक्सिंग। वैसे मैं एक बार इसे देख चुका हूँ क्या है इसमें। तो इसके अंदर हमें मिल जाता है Redmi Note 7। उसके अलावा इसमें Xiaomi ने एक ग्रे कलर का सिलिकॉन केस दिया है जो कि डिसेंट है उसकी बिल्ड क्वालिटी, और इनफैक्ट बेटर है वाइट ट्रांसपेरेंट वालों से जो कि बहुत जल्दी मैले हो जाते हैं। और इसमें कुछ डॉक्यूमेंटेशन आती है, और उसके अलावा शायद सिम कार्ड इजेक्शन टूल नहीं है। और इसमें जो केबल है वो USB Type-C है। तो लेटेस्ट कनेक्टिविटी ऑप्शंस के साथ आता है 10,000 की रेंज में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसके अंदर जो चार्जर मिलता है ये हमें मिल जाता है 10 वाट्स का USB Type-C चार्जर। फ़ोन में क्विक चार्ज 4.0 सपोर्ट है, लेकिन ये चार्जर सिर्फ 10 वाट का है। अगर आप इसे फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आपको एक सेपरेट चार्जर खरीदना होगा। और Note 7 जो है वो पूरा ग्लास बिल्ड है, और इसमें आपको Corning Gorilla Glass 5 मिलता है बैक साइड में और फ्रंट साइड में, जो कि काफ़ी रोबस्ट है, काफ़ी अच्छा है स्क्रैच रेजिस्टेंस उसका। तो बट फिर भी इसे अगर आप केस के साथ यूज़ करेंगे तो काफ़ी बेटर होगा। डिस्प्ले की बात करें तो काफ़ी डिसेंट है इसका डिस्प्ले। फुल HD प्लस डिस्प्ले है 19.5:9 के साथ। 450 निट्स आपको मैक्सिमम ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है इस प्राइस रेंज में। बट इसमें एक ही कमी है कि फिंगरप्रिंट मैग्नेट है डिस्प्ले पे भी, और बैक साइड पे दोनों साइड में फिंगरप्रिंट मार्क्स बहुत जल्दी आ जाते हैं इसमें। अगर हम जनरल परफॉर्मेंस की बात करें तो काफ़ी स्नैपी है। स्नैपड्रैगन 660 जो है और Adreno 512 GPU काफ़ी कैपेबल प्रोसेसर और GPU हैं, और मल्टीपल ऐप्स खोलने में और काफ़ी सारे टैब्स खोलने में क्रोम के कोई ऐसा इशू नहीं आया। फेसबुक अगर आप यूज़ करें इसमें तो उतना ज़्यादा कोई इशू इसमें अभी तक तो नहीं है। मुझे लग रहा है कि परफॉर्मेंस वाइज कहीं से ऑप्टिमाइजेशन का कुछ इशू है या MIUI 10 में कुछ इशू है उस तरह का। तो काफ़ी सारे मैंने इसमें ऐप्स इंस्टॉल कर लिए हैं, और मैं इसकी थोड़ा टेस्टिंग कर रहा हूँ। तो गेम्स वगैरह भी इंस्टॉल कर लिए हैं जो हम प्रोबेबली नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँगा उसके बारे में डिटेल। और अगर हम बात करें सॉफ्टवेयर की तो ये MIUI 10.2 पे चलता है और Android Pie 9, और इसमें जनवरी सिक्योरिटी पैच है गूगल का। तो ओवरऑल सॉफ्टवेयर पर्सपेक्टिव से तो काफ़ी डिसेंट है, काफ़ी बढ़िया है। अगर बात करें हम इसमें एड्स की तो मुझे एड्स सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा जब मैं ऐप्स इंस्टॉल कर रहा था तब उस टाइम पे मुझे देखने को मिलती हैं, तो थोड़ी सी वो अनोइंग लगती हैं। लेकिन हाँ, जब तक Xiaomi एड्स को सेटिंग्स वगैरह में नहीं दिखाता है या फिर मेन UI UX में नहीं दिखाता तब तक कोई इशू नहीं है। अगर कभी कभार एक आधी कोई ऐड इंस्टॉल करते वक्त दिख भी गई तो मतलब उतना ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है। बट हाँ, डेफिनेटली ये एक छोटा सा कंसर्न तो है कि अगर वो हट जाए तो ऑब्वियसली थोड़ा सा ज़्यादा बेटर हो जाएगा एक्सपीरियंस।
और अगर हम इसके प्रोसेसर की बात करें तो ये 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है और Xiaomi ने काफ़ी एम्फसाइज़ किया था अपने प्रेजेंटेशन में कि ये कंपटीशन की तरह नहीं है जिन्होंने प्रोसेसर को अंडर क्लॉक किया हुआ है 1.9 गीगाहर्ट्ज़ पे या 1.95 गीगाहर्ट्ज़ पे। तो ये 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे और आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है। इसमें जो रैम है वो भी 3GB रैम है इनफैक्ट, बट वो LPDDR4 है, LPDDR3 नहीं है, तो उस पर्सपेक्टिव से भी फ़ोन फास्ट है। तो ओवरऑल मुझे यूज़र एक्सपीरियंस में मतलब कुछ ऐसा इशू नहीं लग रहा। हाँ, वो आपको Xiaomi का कुछ ना कुछ जो उसके ऐप्स हैं या ब्लॉटवेयर है वो मिलेगा ही मिलेगा। और अगर हम कैमरा टू API की बात करें तो बहुत ही बढ़िया है। Xiaomi ने कैमरा टू API इसमें पहले से इनेबल किया हुआ है, तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ गूगल कैमरा ऐप डाउनलोड करना है और उसमें इंस्टॉल करना है। वहाँ आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में कि आपको कैसे करना है, वो हो जाएगा, बहुत ही ईजी है। और इसके अलावा इसमें हमें वाइड वाइन L1 का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो आप Amazon प्राइम या Netflix HD में देख सकते हैं। उसके अलावा आपको इसमें एक IR ब्लास्टर मिल जाता है, अगर आप उसे यूज़ करना चाहें तो एज अ रिमोट आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो उस पर्सपेक्टिव से काफ़ी अच्छा है। और काफ़ी लोग पूछते हैं कि क्या इसमें नोटिफिकेशन लाइट है, तो इसमें एक नोटिफिकेशन LED दिया हुआ है, छोटा सा नोटिफिकेशन LED दिया हुआ है। मोस्टली जो वाटर ड्रॉप नॉच फ़ोन्स आ रहे हैं, इनफैक्ट OnePlus 6T उसमें भी नहीं था, तो इसमें पर Xiaomi ने एक नीचे की तरफ एक छोटा सा LED दिया हुआ है। और अगर हम बेंचमार्क स्कोर्स की बात करें तो गीक बेंचमार्क पे स्कोर करता है 1626 सिंगल कोर परफॉर्मेंस में और 5299, जो कि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस का इंडिकेटर है। और कंपेयर टू अदर फ़ोन्स ये स्कोर थोड़ा सा हायर है, अगर मैं Realme 2 Pro की बात करूं या फिर Zenfone Max Pro M2 की बात करूं। और एक और मेमोरी बेंचमार्क आता है, एंड्रो बेंचमार्क, जिसमें हमें पता चल जाता है कि मेमोरी जो इंटरनल स्टोरेज है उसकी कितनी स्पीड है। तो इसकी स्पीड कुछ खास नहीं है, ये शायद पुराना eMMC 5.1 स्टोरेज यूज़ कर रहा है रादर देन यूजिंग UFS 2.1 या UFS 2.0। तो इसमें स्पीड सिर्फ 269 Mbps मिलती है। Honor Play में मुझे अराउंड 700 प्लस मिली थी। Zenfone 5Z में भी बहुत ज़्यादा है, 700 के आसपास है, जो है थोड़ा सा स्लोअर स्टोरेज है, बट हाँ उसका बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता परफॉर्मेंस पे, बट हाँ ऐप लोड टाइम्स में या कहीं कहीं थोड़ा बहुत इंपैक्ट उसका डेफिनेटली पड़ता है। और लास्टली अगर हम Antutu स्कोर की बात करें तो ये स्कोर करता है 1,42,365, जो कि इन लाइन है जो Xiaomi ने अपने प्रेजेंटेशन में दिखाया था, सेम स्कोर आ रहा है हमारे पास भी। तो ये स्कोर थोड़ा सा हायर है अगर हम कंपेयर करें इसको Realme 2 Pro से या फिर Zenfone Max Pro M2 से, क्योंकि प्रोसेसर ऑब्वियसली थोड़ा सा हायर क्लॉक स्पीड पे है। तो ओवरऑल बेंचमार्क परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है और ये एक डेफिनेट इंडिकेटर होता है कि आपका फ़ोन कैसा काम करेगा, और इस केस में ये काफ़ी बढ़िया है। तो हमने इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉकिंग भी टेस्ट करके देखा। इनफैक्ट इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी फास्ट है और काफ़ी एक्यूरेट भी है, तो ज़्यादा मैसेज नहीं होते और काफ़ी फास्ट है। और अगर हम बात करें इसके फेस अनलॉकिंग की भी, तो फेस अनलॉकिंग जो सफिशिएंट लाइट कंडीशन है, जैसे यहाँ पे अब काफ़ी लाइट है तो ये बहुत फास्ट अनलॉक हो रहा है, लेकिन लो लाइट में एक थोड़ा सा स्लो हो जाता है और स्क्रीन ब्राइटनेस पे डिपेंड करता है वो कि वो अनलॉक कर पाएगा। लास्टली बात करते हैं इसकी कैमरा की और देखते हैं कुछ कैमरा सैम्पल्स। तो इसका जो कैमरा है वो डुअल रियर कैमरा है, 12 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल AI, और इसमें आपको 1.25 माइक्रोम का लार्ज पिक्सल साइज़ मिल जाता है और f2.2 अपर्चर आता है, जो कि उतना बढ़िया नहीं है जितना कि हमने कुछ फ़ोन्स में देखा है जिसमें f1.7 या इवन f1.8 अपर्चर आता है बाकी काफ़ी सारे फ़ोन्स में। लेकिन हम रियल वर्ल्ड परफॉर्मेंस अभी आपको दिखाएंगे और बात करेंगे उसकी। और फ्रंट साइड में अगर हम बात करें तो इसमें 13 मेगापिक्सल फ्रंट सेल्फी कैमरा आता है 1.12 माइक्रोम पिक्सल साइज़ के साथ और f2.0 अपर्चर के साथ। उसमें काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, पोर्ट्रेट मोड है, पेनोरमा मोड है, फेस रिकॉग्निशन है, HDR है, लो लाइट एनहांसमेंट्स है, वीडियो EIS सपोर्ट मिल जाती है, इसमें 4K सपोर्ट नहीं है। अब 120 FPS पे स्लो मोशन वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन आप इसमें 4K 30 FPS रिकॉर्ड नहीं कर सकते। बट हाँ एक तरह से अच्छा ही है कि इसमें 4K नहीं है, तो बहुत सारे फ़ोन्स में 4K होता है लेकिन इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन की ना होने की वजह से वो बेसिकली यूजेबल नहीं होता है। लेकिन इसमें आपको 180 1080p मिल जाता है, 60 FPS तक सपोर्ट मिल जाता है, तो आप 1080p 60 FPS विद EIS यूज़ कर सकते हैं, तो प्रोबेबली वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है एक। बाकी गूगल कैमरा लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको सिर्फ डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है और कुछ नहीं करने की ज़रूरत इसमें, तो बहुत ही सिंपल है वो। और चलिए देखते हैं कुछ सैम्पल शॉट्स जो मैंने इसके स्टॉक कैमरा से खींचे हैं और साथ में गूगल कैमरा से खींचे हैं। तो आप इस पहली इमेज में देख सकते हैं ये हमने इसके स्टॉक कैमरा से खींची है और इसमें डिटेल्स बहुत ज़्यादा नहीं है और कैमरा की डायनामिक रेंज भी बहुत ज़्यादा नहीं है। और ये फ़ोटो हमने इंडोर खींची है, सफिशिएंट लाइट है, आप देख सकते हैं कि जो साइड में डोर है वहाँ पे थोड़ा सा ओवर एक्सपोजर हो गया है और लाइट को प्रॉपरली कंट्रोल नहीं कर पाया कैमरा, और डिटेल्स भी इतनी ज़्यादा नहीं है। और इस इमेज में आप देख सकते हैं फिर से काफ़ी एक ओवर एक्सपोजर का इशू है, ये फ्रंट कैमरा से खींची है इसके, तो यहाँ पे भी ओवर एक्सपोजर का काफ़ी
मुझे इशू लगा। ये जो है हमने गूगल कैमरा से खींची है, ये काफ़ी बेटर है। इसमें आप फेस में भी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स हैं कंपेयर टू जो हमने स्टॉक कैमरा से खींची है। और एक्सपोजर है बट उतना ज़्यादा नहीं है जितना स्टॉक कैमरा ऐप में है। और ये अगेन हमने स्टॉक कैमरा से खींची है, तो इसमें आप देख सकते हैं डिटेल्स हैं, ठीक ठाक हैं, बट वही है कि बहुत ज़्यादा आपको डिटेल्स देखने को नहीं मिलती। स्विच करें गूगल कैमरा पे तो थोड़ी सी बेटर डिटेल्स और बेटर डायनेमिक रेंज और स्किन टोन्स भी थोड़े से बेटर हैं और हायर कंट्रास्ट के साथ ये इमेज आपको मिल जाती है। तो होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वैसे मैं इसकी भी और टेस्टिंग करने वाला हूँ और इसका एक डिटेल्ड कैमरा कंपैरिजन प्लस गूगल कैमरा का और स्टॉक एंड्रॉयड ऐप का कंपैरिजन वीडियो भी मैं बना रहा हूँ, तो वो डेफिनेटली 1-2 दिन में मैं अपलोड कर दूँगा। उसके अलावा गेमिंग का भी एक सेपरेट शायद मैं वीडियो अपलोड कर पाऊँ बहुत जल्दी। तो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है इसके बारे में, या अगर कोई भी डाउट है या कोई भी आपको कुछ इशू लग रहा है इस फ़ोन में, तो आप डेफिनेटली कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मैं ट्राई करूँगा आंसर का कमेंट्स में भी और आने वाले अगले वीडियो में भी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।